जहां सूरज की किरणें हर सुबह तितलियों के पंखों पर उतरती थीं और हवा फूलों की बातें कानों में फुसफुसाती थी। इस वादी में कई जानवर रहते थे, हर रंग, हर आकार के। सब मिलजुल कर रहते थे। पर इस वादी का राजा कोई शेर नहीं था। यहाँ का असली हीरो था एक छोटी सी, चालाक और बहुत प्यारी लोमड़ी। नाम था चीकू। चीकू छोटी थी, पर उसकी अक्ल बड़ी थी। जब भी कोई परेशानी होती, सब कहते, चलो चीकू के पास चलते हैं। जीता चिन्हित है। एक दिन वादी में एक बहुत बड़ा हाथी आया। नाम था भोलू। वह बाहर के जंगल से आया था और बहुत डरा हुआ था। उसने आते ही पेड़ के नीचे बैठकर रोना शुरू कर दिया। चीकू ने पूछा, अरे भोलू, क्या हुआ? तुम तो इतने बड़े हो, डर किससे लग रहा है? भोलू बोला, मैं रात को एक अजीब सी आवाज सुनता हूँ। हवा में कोई कहता है, भाग जाओ, ये जंगल मेरा है। मुझे तो लगता है कोई भूत है। अब पूरा जंगल डर गया। कोई जानवर अब रात को बाहर नहीं निकलता। चीकू को यकीन नहीं हुआ। हवा बोलती है, नहीं, इसमें जरूर कोई चाल है। वो अपने दोस्तों के पास गई। टिंकी, एक तोता जो सब बातें याद रखता है। बबलू, एक खरगोश जो बहुत तेज भागता है। और घुग्गू, एक उल्लू जो रात में साफ देख सकता था। चीकू ने कहा, हम सब मिलकर इस रहस्य का पता लगाएंगे। अगली रात सब छिप कर बैठे। भोलू दूर एक पेड़ के पीछे छिप गया। तभी हवा चली और एक डरावनी आवाज आई, ये जंगल मेरा है, सब भाग जाओ। भोलू कांप गया। बबलू की मूछें सीधी खड़ी हो गईं, लेकिन चीकू चुपचाप ध्यान से सुन रही थी। ये आवाज कहीं पहाड़ियों से गूंजती तो नहीं आ रही? उसी समय टिंकी बोला, मुझे लगता है ये कोई माइक जैसी चीज है, जैसे रेडियो में होता है। चीकू बोली, हमें पहाड़ी पर चलना चाहिए, लेकिन सुबह होने का इंतजार करेंगे। रात में वहां जाना खतरनाक हो सकता है। सुबह सब मिलकर पहाड़ी की ओर बढ़े। चीकू सबसे आगे, उसके पीछे टिंकी, बबलू और डरता डरता भोलू। पहाड़ी के बीच में उन्हें दिखी एक पुरानी, लताओं से ढकी गुफा। वहां से हल्की सी हवा आ रही थी, लेकिन ठंडी और सुगंधित। अंदर जाने पर गुफा की दीवारें नीली रोशनी से चमक रही थीं। सबकी आंखें फैल गईं। अचानक हवा फिर से गूंज उठी, मैं जंगल की रक्षक हूं, मैं हवा की रानी हूं। हवा की रानी अचानक सामने एक नीली चमक दिखाई दी और उस चमक से बनी एक सुंदर आकृति तैरने लगी, जैसे हवा की देवी। मैं हूं वायरा, वह बोली। मैं इस जंगल की रक्षा करती हूं। मैं देखती हूं कि जानवर मिलजुल कर रहें, पर पिछले कुछ सालों से सबने प्रकृति की इज्जत करना बंद कर दिया है। इसी कारण मैंने डरावनी आवाजें भेजी, ताकि सब रुकें और सोचें। चीकू ने सिर झुकाया। हमें माफ कीजिए वायरा, हम नहीं जानते थे कि हमारी लापरवाही जंगल को दुखी कर रही है। वायरा मुस्कराई। चीकू, तुम्हारी समझदारी ने मुझे बहुत खुशी दी है। अब अगर तुम सब वादा करो कि जंगल की रक्षा करोगे, तो मैं हमेशा यहाँ की हवा को मीठा और सुरक्षित बनाए रखूंगी। चीकू, भोलू, टिंकी और बबलू ने मिलकर शपथ ली। हम पेड़ नहीं तोड़ेंगे, जानवरों से प्रेम करेंगे, पानी की रक्षा करेंगे और मिलकर जंगल को स्वर्ग बनाएंगे। वायरा धीरे धीरे हवा में घुल गई और गुफा के ऊपर उगाया एक चमकीला नीला फूल, प्रतीक कि हवा की रानी संतुष्ट है।
अब जंगल में कोई डर नहीं था। भोलू फिर से खुश होकर फूलों पर पानी छिड़कता था। बबलू हर सुबह कूड़ा उठाता, टिंकी पेड़ों पर गाना गाता और चीकू, वह अब बन गई थी जंगल की छोटी संरक्षक। हर साल उसी दिन जानवर अब हवा उत्सव मनाते हैं, जब हवा की रानी ने उन्हें एक नई सोच दी। और हर बार जब मीठी हवा बहती है, सब मुस्कुराते हैं और कान में फुसफुसाते हैं। ध्यान से सुनो, हवा आज भी कहती है, यह जंगल हम सबका है। प्रकृति भी बोलती है, अगर हम ध्यान से सुने, डर से नहीं, समझ से बदलाव आता है। असली बहादुरी है गलती को मानना और सुधारना।